अब आपको खराब या सेकंड हैंड आईफोन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि एप्पल लॉन्च करने वाला है बजट आईफोन SE4। फोन में आपको 6.06 इंच की OLED डिस्प्ले, अगली आईफोन 14 वाला नॉच मिलने वाला है। लेकिन अच्छी बात यह, इस नॉच के अंदर फेस आईडी मिल जाएगा। इस बार फोन का डिजाइन पूरा लीक हो चुका है, इसके बहुत सारे केस कवर्स की फोटोज आ चुकी हैं। अपकमिंग आईफोन 16 के बगल में रख के देखोगे, आईफोन SE4 का भी डिजाइन बहुत अच्छा लग रहा है। आईफोन 15 वाला 48 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा मिलने वाला है, जो आईफोन 13 और 14 से बहुत ज्यादा बेहतर है। वैसे फोन बहुत पावरफुल होने वाला है एप्पल बायोनिक A18 चिपसेट के साथ, जो आईफोन 15 से भी ज्यादा पावरफुल होने वाला है। तो पुराना आईफोन लेने का कोई लॉजिक ही नहीं बनता। बाकी इसके अंदर 5G कनेक्टिविटी मिल जाएगी, डिस्प्ले का साइज भी अच्छा हो चुका है और अराउंड 40,000 रुपए में ये फोन आपको मिल जाएगा। तो आप बताओ, क्या आप अभी भी सेकंड हैंड आईफोन लोगे? मुझे सबका कमेंट जरूर सुनना है भाई, तो कमेंट करो और फॉलो टेको।